الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وطاعته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم درو شريف بلي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم الله تبارك وتعالى کا یہ بڑا کرم اور احسان اور فضل ہے کہ اس کریم ذات نے مجھے اور آپ کو دین کا ایک اہم فریضہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے یہاں جمع فرمایا. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس فریضے کو، ہماری اس نماز کو، ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر اسے ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں نجات اور ہدایت کا ذریعہ بنا دے. آمین. معراج کی بات چل رہی تھی اور اس میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے تمثیلاً ان لوگوں کو بھی بتایا جنہوں نے دنیا میں گناہوں کے اندر زندگی گزاری اور ان کا انجام کیا ہوا یا کیا ہوگا، اور جو لوگ دنیا میں نیکی کا کام کرتے ہیں اور اچھے اعمال کرتے ہیں ان کا بدلہ کیا ہے اور ان کو کیا کیا چیزیں ملے گی وہاں، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. یہاں تک کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مجھے وہ بھی بتایا گیا کہ اگر کسی آدمی نے اللہ کے گھر کے اندر سے، یعنی مسجد میں سے، کسی نے کوئی کچرا اٹھایا اور جیب میں رکھ دیا، یا کچرا اٹھایا اور باہر رکھ دیا، بن میں ڈال دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا اجر بھی مجھے بتایا. معلوم ہوا کہ اللہ کے گھر کو صاف رکھنا ہے. اور سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام دو پیغمبر ہیں، باپ اور بیٹے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میرے گھر کی تعمیر کرو، خانہ کعبہ کی،
तो बाप और बेटे दोनों ने घर की तामीर की, खाना ए काबा को जिसका हम तवाफ करते हैं, अल्लाह का सबसे पहला घर। इन अव्वल बैत वुदिया लिन्नास, अल्लाह कुरान में फरमाते हैं सबसे पहला घर, फर्स्ट हाउस ऑन दिस वर्ल्ड, ऑन इन दिस अर्थ, इन द खाना ए काबा, पहला घर। तो ये बनाया गया लिन्नास, लोगों के लिए। लल्लदी बिबक्का मुबारक व हुदल लिल आलमीन, मक्का में है, बक्का अरबी में, और मक्का हम कहते हैं। तो सबसे पहला घर अल्लाह का, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल ने भी उसकी तामीर की, इससे पहले हजरत आदम ने की, फरिश्तों ने की। लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम इस घर को पाक और साफ रखो, पाक और साफ। किससे पाक और साफ रखो? इससे पाक और साफ रखो उन लोगों के लिए जो अल्लाह के लिए सजदे करने आते हैं, अल्लाह के लिए मस्जिद में एहतिकाफ करते हैं, इसका तवाफ करते हैं। तो इस घर को साफ रखो, अल्लाह ने हुक्म दिया। इसलिए हम जब जाते हैं उम्रे में और हज में तो क्या कहते हैं, माशाल्लाह सऊदी हुकूमत बहुत खिदमत करती है, सफाई बहुत करती है, और वहाँ के बड़े बड़े बादशाह मिलियनों और ट्रिलियनों पाउंड उनके पास है, लेकिन खुद क्या लिखते हैं, खादिम हरमैन शरीफ है। हम हरम शरीफ के खादिम हैं, खिदमत गुजार हैं। तो पहले से अल्लाह तबारक व तआला के घर की जो रखेवारी करते हैं, जो उसकी हिफाजत करते हैं, उसकी फजीलत है। और जो लोग अल्लाह के घर को साफ रखते हैं उसकी भी बड़ी फजीलत है। कोई आदमी हुवर करता है, वुजू खाना साफ करता है, तो मामूली नहीं है, मामूली नहीं। एक अंसारी औरत कहती है, एक मरतबा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए और एक जगह देखा कि क़िबले की तरफ दीवार के ऊपर, उस वक़्त कच्ची दीवारें होती थी, तो दीवार के ऊपर देखा कि किसी ने नाक में से, जो सर्दी होती है, जुकाम होता है, तो नाक की रीढ़ जो है वो दीवार के ऊपर है, वॉल के ऊपर। वह अंसारी औरत कहती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सुर्ख हो गया, लाल हो गया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गुस्सा आ गया कि अल्लाह के घर में ये गंदगी किसने फैलाई, नाराज हो गए। वो औरत समझ गई, उसने होशियारी का काम किया कि उसने जो है किसी कपड़े से या किसी चीज से या किसी पत्थर से उस रीत को साफ कर दिया, और साफ करने के बाद उस पर खुशबू लगा दी। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराए और कहा तुमने बहुत अच्छा काम किया। तो मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला के घर पाक और साफ होने चाहिए, पाक और साफ। और जब हम अल्लाह के घर को पाक और साफ रखते हैं तो अल्लाह खुश होता है, इसलिए कि मसाजिद ये अल्लाह का घर है, ये न मेरी प्रॉपर्टी है, न किसी ट्रस्टी की है, न किसी मुतवल्ली की है। सारी दुनिया में जितने मकान, जितनी मसाजिद है, वो सब अल्लाह के घर है। इसीलिए कभी कभी हम देखते हैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, दूसरे मुल्कों में कि हुकूमत कहती है हम लोग यहां से रोड निकाल रहे हैं, मस्जिद है उसको हटा दो। अब मीडिया वाले आजकल क्या करते हैं, ओ हुकूमत ने कहा लेकिन ट्रस्टी मानने के लिए तैयार नहीं है, ये है, वो है, फला है, नो? अगर वो मस्जिद मिल जाए, उस जगह को हटा दिया जाए, तो रोड बड़ा हो जाएगा, लोगों को सहूलत हो जाएगी। लेकिन सारी मस्जिद की इंतजामिया मजबूर है, इसलिए कि जो अल्लाह का घर एक मरतबा बन जाता है वो घर कयामत तक घर रहता है अल्लाह का। न कोई ट्रस्टी हटा सकता है, न मुतवल्ली हटा सकता है, न हुकूमत हटा सकती है, इसलिए कि वो उसके मालिक नहीं है, मालिक अल्लाह है। अल्लाह मालिक है तो कैसे हटाएंगे। इसीलिए अगर चाहे कोई कोर्ट फैसला दे दे तब भी यही कहा जाएगा कि मस्जिद है, लेकिन हुकूमत के कवानीन को मानते हुए जो है मस्जिद वाले मजबूर हो जाते हैं। कभी कभी दुनिया में ऐसे भी होता है। तो अल्लाह तबारक व तआला के घर की बड़ी फजीलत है।
रिवायतों में आता है हजरत इब्राहिम और इस्माइल ने खानाए काबा को तामीर किया, तो तामीर करने के बाद वो जो गाढ़ा होता है जैसे सीमेंट है उस जमाने में जो भी होगा कंकड़िया है रेत है वगैरह वो बच गया, तो पैगंबर है अल्लाह से पूछ रहे हैं कि अल्लाह हम इसका क्या करें। अल्लाह ने कहा इब्राहिम उसको हवा के अंदर उड़ा दो, पहाड़ी पर जाकर उसको उड़ा दो हवा में। चुनांचे किताबों में लिखा है कि जब उसको जो है उड़ा दिया गया हवाओं के अंदर, तो वो जर्रात पूरी दुनिया में अल्लाह ने पहुंचाए और पहुंचाए, और उलमा फरमाते हैं जहां जहां पर ये जर्रात पहुंचे वहां पर अल्लाह तबारक तआला का घर बनेगा, मस्जिद मसाजिद बनेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम यहां बैठे हैं तो ये समझे कि इसका मालिक जो भी रहा हो लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने उस खानाए काबा को बनाते हुए जो इब्राहिम और इस्माइल ने अपने हाथों से उसको उड़ाया अल्लाह के हुक्म से, तो ये जर्रात यहां भी आए यूके के अंदर बर्तानिया में और लेस्टर में भी आए और इन मस्जिद फातिमा जहरा जहां बनी है अल्लाह तबारक तआला ने इसको कबूल कर लिया इसलिए कि वो जर्रात की बरकत की वजह से। तो मेरे भाइयों हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर बनाया। अल्लाह खुद कुरान में कहता है इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, अल्लाह का घर कौन बनाता है? आमन बिल्लाह, जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं। जाहिर ही बात है कोई गैर आकर तो अल्लाह का घर तामीर नहीं करेगा। हाँ पहले जमाने के अंदर हारून रशीद जबरदस्त बादशाह गुजरा है, पहले जमाने के बादशाहों को जो है वो इमारत बनाने का बहुत शौक होता था। आपने देखा ताजमहल बना हुआ है, आपने देखा जो है लाल किला बना हुआ है, और इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के अंदर पहले की जो है बहुत सारी इमारतें हैं, हमारे इस मुल्क के अंदर भी हैं, दुनिया के और मुल्कों में आप जाते हैं देखने के लिए। हारून रशीद को ख्याल आया अगर मैं बड़ा महल बनाऊंगा लोग उसको देखेंगे, लेकिन नेक आदमी था, खुदा तरस आदमी था, अल्लाह वाला था, तो उसने सोचा मैं ऐसा करता हूँ अल्लाह के लिए घर बनाता हूँ, एक मस्जिद बनाता हूँ ताकि मेरे लिए सदक़े जारिया हो जाए, लोग उसमें नमाज पढ़े क़यामत तक अल्लाह उसको आबाद रखे। तो उसने ऐलान कर दिया कि देखो अमीरुल मोमिनीन एक मस्जिद बनाना चाहता है लेकिन इस मस्जिद में किसी की एक पैनी एक पाई नहीं लगेगी, ये सारा पैसा मैं दूंगा, बैतुल माल में से नहीं दूंगा, मेरे खुद जाती जो कमाई है उससे मैं उसे बनाऊंगा। चुनांचे लोगों ने कहा बादशाह का हुक्म है, किसी ने कोई मदद नहीं की, एक मजदूर आदमी था बेचारा गरीब था, तो उसने सोचा कि अमीरुल मोमिनीन ने ये ऐलान किया वो पैसे वाला है बादशाह है, मैं तो गरीब आदमी हूँ तो मैं किस तरह जो है अल्लाह का घर पूरा बना सकता हूँ। तो बेचारा लकड़ियाँ काटता था, शाम को लकड़ियाँ बेचता था, उसके जो पैसे आते थे तो उसने थोड़ी सी ईंट खरीद ली, थोड़ा सा गाढ़ा खरीद लिया, और रात को जब सब लोग सो जाते थे चुपचाप वो मस्जिद के बाहर जहाँ बनना होता बननी थी मस्जिद वहाँ के ऊपर जाकर उसको छोड़ देता था। खैर अल्लाह तबारक तआला ने मस्जिद पूरी करा दी। ये हारून रशीद सोया हुआ है और ख्वाब देखता है कि जन्नत है मेरी मग़फ़िरत हो गई और जन्नत में दो महल है और एक पर लिखा है हारून रशीद बादशाह अमीरुल मोमिनीन, तो खुश हो गया अपना महल देखा अल्लाह ने मेरे लिए जन्नत में महल बना दिया, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो अल्लाह के लिए दुनिया में अल्लाह का घर तामीर करता है अल्लाह उसके लिए जन्नत में महल बनाते हैं। तो उसने कहा मेरा महल तैयार हो गया अल्लाह ने बता दिया, तो खुश हो गया। फिर उसने देखा कि एक और महल है वो भी बड़ा खूबसूरत है, तो हारून रशीद ने कहा चलो मैं देखता हूं कि मेरे महल के साथ किसका महल है दूसरा। तो चुनांचे वो आगे बढ़ा तो फरिश्तों ने कहा सॉरी, सिक्योरिटी गार्ड ने कहा यू नॉट एंटर इन दिस महल। तो कहा कि इसमें लिखा है फला आदमी का नाम, ये मजदूर है और ये मेरा जो है मेरी रैयत में से है और मैं बादशाह हूं, बादशाह को देखने का हक है। तो फरिश्ते ने कहा सॉरी ये तो आखिरत का मामला है, यहाँ रैयत और बादशाह वगैरह कुछ चलता बलता नहीं है, तो हटो यहाँ से।
कहा क्यों? कहा नहीं तुम नहीं देख सकते। कहा ना मैं देखना चाहता हूं कि कैसा महल अल्लाह ने उसको दिया मेरे पड़ोस में, वो तो मजदूर आदमी है, गरीब आदमी। आंख खुल गई, वजीर को कहा फला नाम का कोई आदमी है, कहा फला मजदूर है, ढूंढा तलाश किया बुलाया, देखा कि बेचारा देहाती आदमी है, मजदूर है, गरीब है, क्या करता है। उसे बताया अपना किस्सा कि ये करता हूँ। खैर तो बादशाह ने कहा कि जन्नत में मैंने देखा ख्वाब में कि तेरा महल मेरे महल के बाजू में है और फरिश्ते ने मुझे अंदर जाने नहीं दिया, तो क्या अमल है तेरा? मुझे मेरा तो कोई अमल बमल नहीं है, मैं तो मजदूर आदमी हूँ, सुबह से शाम तक काम करता हूँ। तो कहा नहीं, कोई तेरा अमल होगा जो अल्लाह ने कबूल किया, जिसकी वजह से अल्लाह ने तुझे महल दिया जन्नत के अंदर। उसने कहा बस शायद मेरी ये नेकी अल्लाह को पसंद आई हो कि आपने मस्जिद का ऐलान किया। तो मैंने कहा कि मैं आपने कहा हम पैसे नहीं लेंगे, चंदा नहीं लेंगे, लेकिन आपने जब ये कहा तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि अगर मैं मालदार होता मैं भी अल्लाह का एक घर बनाता, मस्जिद बनाता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं दुनिया में मालदारों की तीन किस्म है, एक वो कि जो आदमी उसका मफहूम है कि एक वो आदमी जिसको अल्लाह ने माल दिया और उसने नेक काम में खर्च किया, मस्जिद बनाई, मुसाफर खाना बनाया, गुआ खुदवाया, मदरसा बनाया, ये अल्लाह के नज़दीक बहुत अच्छा आदमी है, अल्लाह ने जिसको माल दिया और साथ में इल्म भी दिया। एक आदमी को अल्लाह ने हाफिज बनाया, आलिम बनाया, पैसे भी दिए और उसने अल्लाह का घर बनाया, या कोई नेक काम किया, अल्लाह के नबी फरमाते बेहतरीन आदमी है। खैर मैं उसकी तरफ जो है आइंदा अर्ज करूंगा। तो उस मजदूर ने कहा कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, लेकिन जब मस्जिद के बारे में आपने कहा तो मैं रोजाना लकड़ियां काट कर लकड़ियां बेचता था और उससे जो पैसे मिलते थे मैं उसका कभी ब्रिक ले आता था, कभी मैं गाढ़ा ले आता था, कभी ये ले आता था और चुपचाप रख देता था। अब कोई रखता है तो बादशाह ने कहा भाई इस्तेमाल कर लो, मालूम नहीं कौन रख कर गया है। जैसे कभी हमारे यहाँ मस्जिद में होता है ना, हम कहते हैं खजूर बहुत है मत ले आना, ऐसा ना हो कि रमज़ान के बाद फिर जो है हमें उसको हम एक साल तक हमें संभालना पड़ेगा। देखो हम एहतियात करते हैं, वो क्या है अल्हम्दुलिल्लाह कि अगर आप कहते हैं कि मौलाना ये मस्जिद के अंदर हम खजूर रखते हैं इफ्तारी के लिए, तो हम इसको इफ्तारी में ही इस्तेमाल करते हैं। हम ऐसा नहीं कि तरावी के बाद रख देते हैं कि तुम खाकर जाओ, नहीं, तुम्हारी नीयत है इफ्तारी के, हम कैसे हमें इजाज़त नहीं है कि हम उसको रख दें। और ये सब हजरात जानते हैं, मैं उनको कहता हूँ आप अगर हमें कहे कि इसकी घड़ी ले आना है मस्जिद के लिए तो हम घड़ी ही लाएंगे, यानी कि उसको उठाकर जो है हम वाटर कूलर ले आएंगे, नहीं। आपने कहा कि ये जो है अभी तक मेरे पास कुछ अमानतें हैं जिन्होंने कुछ काम के लिए दिए थे, छोटी रकम है, किसी की जो है 25 पाउंड है, किसी का ये है, अब मैं तलाश कर रहा हूँ, उसको मैंने रख दिया है अंदर नाम लिख करके, इस काम के लिए है, लेकिन वो काम अभी हमारी मस्जिद में नहीं है, अब हम क्या करें? तो हमने कहा कि अरे उसको रहने दो, हो सकता है अल्लाह करे कि कोई ऐसा मसरफ मिले जिसमें उसकी नीयत के मुताबिक हम इसको यूज कर सके। खैर तो हारून रशीद ने कहा कि रखा है किसी ने तो इस्तेमाल कर लो। तो कहा शायद अल्लाह ने मेरी वो नेकी कबूल करी इसलिए मेरा भी महल बन गया जन्नत। तो मालूम हुआ कि जो आदमी अल्लाह के लिए घर बनाता है अल्लाह उसके लिए महल बनाता है जन्नत। तो हारून रशीद ने देखा, ऐसा एक वाक्य हारून रशीद की बीवी का है जुबेदा, हम दहरे जुबेदा सुनते रहते हैं, वो एक अलग जो है किस्सा है। तो बहलूल एक आदमी था, नेक आदमी था, अल्लाह वाला था, बहुत सूफी था। तो एक मतलब समंदर के किनारे बैठकर कुछ बना रहा था और जुबेदा अपनी फ्रेंड के साथ, अपनी सहेलियों के साथ, दोस्तों के साथ वॉक करने के लिए समंदर के किनारे निकली। तो उसने बहलूल को देखा तो पूछा जुबेदा ने, बहलूल क्या कर रहा है? कहा कि मिट्टी का मकान बना रहा हूं रेत का। तो कहा क्या तू इसको बेचता है? तो कहा बेचता हूँ। तो कितने का है? कहा 5 पाउंड का। तो जुबेदा ने कहा चलो एक मुझे दे दो।
तो उसके फ्रेंड लोगों ने कहा, बहलूल तो बेचारा पागल जैसा है, नऊज़ु बिल्लाह, मज़ज़ूब आदमी है, तुमने खामोखा 5 दिरहम 5 पाउंड उसको दे दिए एक महल में, वो तो मट्टी का है। ज़ुबैदा ने कहा अल्लाह वाला है, और उसने कहा मैं अल्लाह के लिए बना रहा हूँ, अल्लाह के लिए बना रहा हूँ ये मिट्टी का घर, तो मैंने खरीद लिया, कोई बात नहीं। थोड़ी देर के बाद जब उसका वॉक पूरा हुआ, तो हारून रशीद अपने वजीरों के साथ निकला वॉक करने के लिए, तो उसने देखा कि बहलूल वही काम कर रहा है। पूछा क्या कर रहा है, कहा बस अल्लाह के लिए मकानात बना रहा, कहा बेचता है, कहा तुझे चाहिए, तो कहा कितने का है, कहा 5 पाउंड का। हारून रशीद ने कहा 5 पाउंड ज़्यादा है बहलूल, नहीं चाहिए, निकल गया आगे। अब रात को हारून रशीद सोया तो ख्वाब में देखता है कि एक बेहतरीन महल है, खूबसूरत है, मोतियों का बना हुआ है। तो उसने कहा कि उस पर लिखा हुआ है कि ज़ुबैदा हारून रशीद की बीवी का महल। हारून रशीद ने कहा कि मुझे जाकर देखना चाहिए महल किसका है, मेरी बीवी का महल कैसा है। तो गया तो फरिश्तों ने रोक लिया, कहा नहीं जा सकते। पूछा क्यों, ये मेरी बीवी का महल है ये। कहा कि नहीं सॉरी, तुम्हारा नहीं है ना, मालिक तो वो है, मालिक है ये, तो हम ऐसे लोग हैं कि शोहर लोग बीवी के पैसे चला अपड़क से खाई जाओ, नहीं यू नो हम ये करते हैं कि बीवी को बेनिफिट मिले खा लिया सबने, यू नो बीवी के पैसे मिले हम नहीं, बीवी कमाती है, बीवी के पैसे बीवी के है, उसका राइट है। ये नहीं कि तुम बीवी को कह दे तुम मॉर्गेज भरो, तुम काम भी करो, तुम पैसे भी घर में दो, ये भी करो, नहीं, ये मर्द की जिम्मेदारी है सारी, औरत की नहीं है। अगर औरत को विरासत में पैसे मिलते हैं उसके माँ बाप की तरफ से, या औरत कमा कर लाती है, या उसको बेनिफिट मिलते हैं, सारे पैसे उसके हैं शरीय एतबार से, वो खर्च कर सकती है अपने काम में, शोहर नहीं ले सकती। अलबत्ता औरत इजाज़त से कहे कि हाँ मैं तुम्हें इजाज़त देती हूँ और तुम इसमें से खर्च करो तो अलग बात है। देखो वो भी नहीं कि डंडा लेकर खड़ा हो कि जो नीके है तो अपना संबंध बगड़ है, या अभी मैं हॉलीडे में नहीं ले जाऊंगा, या मेरे पास पैसे नहीं है उम्रे के लिए, तो ये नहीं, उसके पैसे उसका माल है, वो जाने वो खर्च करे, सदका कर दे, जो भी करे, शोहर को कोई राइट नहीं है कि पूछे बीवी को। खैर तो कहा ये तो ज़ुबैदा का महल मेरा भी, तो कहने वो मालिक का वो है, तुम नहीं हो। खैर आंख खुल गई सुबह के अंदर, बहुत परेशान हुआ, ज़ुबैदा को पूछा, ज़ुबैदा ने कहा वो मजजूब जो है उससे मैंने महल वो बकार खरीद लिया, तो अल्लाह ने उसका बदला मुझे दे दिया, तुम रह गए। बहुत अफसोस हुआ। सुबह में जल्दी जल्दी फजर के बाद हारून रशीद निकला, वापस देखा कि बहलूल है बैठा हुआ है, और बहलूल जो है वही काम कर रहा है। इंशाल्लाह इस वाक्य को आइंदा पूरा करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको जो है, तो अर्ज कर रहा था कि अल्लाह के घर को सफाई साफ रखना और अल्लाह के घर की तामीर करना, ये जो है शब मेराज के ऊपर से बात निकली थी, इंशाल्लाह उसको आइंदा हम कंप्लीट करेंगे। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह।